ये देखो बच्चों, एक्सकवेटर। एक्सकवेटर को हिंदी में खुदाई मशीन कहते हैं। ये जमीन खोदने के काम आती है। ये देखो बच्चों, बुलडोजर। बुलडोजर को हिंदी में बुलडोजर कहते हैं। ये मिट्टी और मलबा हटाता है। ये देखो बच्चों, क्रेन। क्रेन को हिंदी में क्रेन कहते हैं। ये भारी सामान उठाने में मदद करती है। ये देखो बच्चों, डंप ट्रक। डंप ट्रक को हिंदी में डंप ट्रक कहते हैं। ये रेत और मलबा ढोता है। ये देखो बच्चों, बैकहो लोडर। बैकहो लोडर को हिंदी में बैकहो लोडर कहते हैं। ये खुदाई और उठाने दोनों का काम करता है। ये देखो बच्चों, रोड रोलर। रोड रोलर को हिंदी में रोड रोलर कहते हैं। ये सड़क को समतल बनाता है। ये देखो बच्चों, कंक्रीट मिक्सर। कंक्रीट मिक्सर को हिंदी में सीमेंट मिक्सर कहते हैं। ये सीमेंट और रेत मिलाता है। ये देखो बच्चों, टावर क्रेन। टावर क्रेन को हिंदी में टावर क्रेन कहते हैं। ये ऊंची इमारतों में सामान उठाती है। ये देखो बच्चों, व्हील लोडर। व्हील लोडर को हिंदी में व्हील लोडर कहते हैं। ये मिट्टी उठाने में काम आता है। ये देखो बच्चों, मोटर ग्रेडर। मोटर ग्रेडर को हिंदी में ग्रेडर कहते हैं। ये सड़क की सतह को बराबर करता है। ये देखो बच्चों, स्किड स्टीयर लोडर। स्किड स्टीयर लोडर को हिंदी में स्किड स्टीयर लोडर कहते हैं। ये छोटी जगहों में काम करता है। ये देखो बच्चों, मिनी डंपर। मिनी डंपर को हिंदी में मिनी डंपर कहते हैं। ये संकरी जगहों में मलबा ले जाता है। ये देखो बच्चों, पाइल ड्राइवर। पाइल ड्राइवर को हिंदी में पाइल ड्राइवर कहते हैं। ये जमीन में खंभे गाड़ता है। ये देखो बच्चों, एस्फॉल्ट पेवर। एस्फॉल्ट पेवर को हिंदी में पेवेर मशीन कहते हैं। ये सड़क पर डामर बिछाती है। ये देखो बच्चों, ट्रेंचर। ट्रेंचर को हिंदी में खाई खोदने की मशीन कहते हैं। ये केबल और पाइप के लिए खाई बनाती है। ये देखो बच्चों, कंक्रीट पंप। कंक्रीट पंप को हिंदी में कंक्रीट पंप कहते हैं। यह ऊंचाई तक सीमेंट पहुंचाता है। ये देखो बच्चों, फोर्कलिफ्ट। फोर्कलिफ्ट को हिंदी में फोर्कलिफ्ट कहते हैं। ये भारी सामान उठाता है। ये देखो बच्चों, हाइड्रोलिक ब्रेकर। हाइड्रोलिक ब्रेकर को हिंदी में हाइड्रोलिक ब्रेकर कहते हैं। ये पत्थर और कंक्रीट तोड़ता है। ये देखो बच्चों, क्रॉलर क्रेन। क्रॉलर क्रेन को हिंदी में क्रॉलर क्रेन कहते हैं। ये ट्रैक पर चलने वाली क्रेन होती है। ये देखो बच्चों, कॉम्पैक्टर। कॉम्पैक्टर को हिंदी में कंपैक्टर कहते हैं। यह मिट्टी को दबाकर मजबूत करता है। बच्चों, आज हमने 20 कंस्ट्रक्शन व्हीकल्स के नाम सीखे। वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब करें।